है ऊपर बज रहे 12 थान ध्यान है कि वो एक मिस्त्री है ठेकेदार प्रेम और वो एक पार्टनर थेलो है प्रेम को और देखियो दिन को देखियो के करे पूछो थरी थे याने एक काम करे हट के करे कोठी को एकदम करा क्यों नास काम करे को ढंगो वो देखियो क्या हाल करे देखिए इन्हें कटिंग छोड़ रखी है और इन्हें देखियो स्वयं छोड़ रखी है बहन तो काम करे क्यों ना सको कोई भाई है मेरे सपोर्ट करे तो मैंने सपोर्ट करो ताकि आना कोई काम ना मिला गए कोई काम करावा तो मारो खला मारो और आना टप्पा हटूँ और देखियो अजी दिन को ऊपर बज रही है भाई जी 12 बज रही है दिन का कोई काम करे कौन देखियो थे खाली क्या होगी काम करोगे दिन का वो देखो बजरी माँ घेर रखी है हैं वो देखियो इन्हें किन्नी चेड़ मुँह घेर रखी है अरे ध्यान ही को नहीं काम करने को वो देखो सरी थे इन्हें छोड़ रखी है काम अब देखिए चार पड़िया ले लेगे स्कूटी चार पड़िया ओला ले लेगे अन पूछना तो है कोई कार तो कर लियो थे स्कूटी चलाना खतरा होगा काम करना हो अन पूछो सही थे आऊँ थारी बात कराऊंगा पूछूँ मैंने क्या क्या बोला हाँ भैया देख थारो क्या समान है थे काम कौन करो काम मैं कर दियो 5,000 तो 5,000 खरी उठा थे दिखाओ सही मानना था ऊपर बज रहे भाई जी 12 बज रहे है ये पूछो था ना थे बताओ भाई जी क्या करना चाहोगा ऊपर बज रही है भाई जी 12 बज रही है यार ओ को टाइम है के आना कहाँ टपा दोगे एक बूंदे दांत काटे बोले की समान एक दांत काटे लुक्का तो